दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले बेसिक रिकमेंडेशन के बारे में कि आपको किसी भी तरह का नेटवर्क स्टेब्लिश करना है, चाहे वो लैन पे हो, वैन पे हो, मैन पे हो, तो आपको किन किन डिवाइस का बेसिक रिकमेंडेशन होगा आपको नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर डिजाइन करने के लिए। उन सारे डिवाइस के बारे में हम लोग ब्रीफिंग के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों, वेलकम टू अमन कंप्यूटर यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। चलिए शुरू करते हैं। अगर अपने अमन कंप्यूटर का यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर ले। सब्सक्राइब करने के लिए लाल रंग का इस बटन पे क्लिक करें और इस बेल आइकॉन पर भी। इससे आपको आने वाले हर वीडियो का अपडेट मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आपको किसी भी तरह का कोई नेटवर्क एस्टेब्लिश करना हो तो उसके लिए सबसे पहले आपको रिक्वायरमेंटेशन होता है, वो होता है NIC का, जिसका फुल फॉर्म होता है नेटवर्क इंटरफेस कार्ड। ये एक कार्ड होता है जिसके बारे में हम लोग आने वाले स्लाइड पे ब्रीफली जानेंगे। इस कार्ड के थ्रू ही हम एक इंटायर पीसी या इंटायर लैपटॉप को दूसरे से कम्युनिकेट करा पाते हैं और डेटा एक्सचेंज कर पाते हैं। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट निकल करके आता है, वो होता है आपका मीडिया। जी हाँ दोस्तों, जैसे हम किसी एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल पे कम्युनिकेट करते हैं, कॉल करके बात एक्सेट्रा जो भी करते हैं, विद इन हेल्प ऑफ टावर हमारा मीडिया होता है जिसके थ्रू ये कम्युनिकेशन हो पाता है। फॉर एग्जाम्पल, मैं आपको यहाँ पे कुछ बोल रहा हूँ और आप मेरे वॉइस को सुन रहे हो विद इन हेल्प ऑफ एयर, विद इन हेल्प ऑफ सम डिवाइस। तो उसी तरीके से मीडिया आपका चाहिए होता है नेटवर्क इक्विपमेंट को भी एक जगह से डेटा दूसरी जगह ट्रांसफर करने के लिए। उसके बाद जो दोस्तों नेक्स्ट निकल करके आता है, वो होता है नेटवर्किंग डिवाइस लाइक हब, स्विच, राउटर्स एक्सेट्रा। ये डिवाइसेस आपको यूज करना पड़ता है बेस्ड अपॉन आपको लैन मैन वेन क्या बनाना है। इन डिवाइसों का आप यूज करके अपना काम को पूरा कर सकते हो। लाइक आप अगर स्विच यूज करते हो तो लैन एनवायरनमेंट बना सकते हो, राउटर यूज करते हो तो इंटायर आप एक टायर सिटीज को दूसरे टायर सिटीज के साथ आप कम्युनिकेशन करा सकते हो। अगर आपको इसके बारे में ब्रीफली जानना हो तो मैंने डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया है, आप जाकर के ब्रीफली इनके फंक्शंस, इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में जान सकते हो। उसके बाद जो दोस्तों नेक्स्ट निकल के आता है, वो होता है प्रोटोकॉल। मैं पहले ही बता चुका हूं प्रोटोकॉल्स के बारे में। प्रोटोकॉल सेट ऑफ रूल्स होता है जिसे कुछ फंक्शन दिया जाता है कि आपको इस तरह का फंक्शन करना है। फॉर एग्जांपल, कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश कराना है, सो दोस्तों यहाँ पे आपको हम लोग को प्रोटोकॉल्स का भी जरूरत पड़ेगा एक कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश कराना, डेटा एक्सचेंज करने के लिए। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट निकल करके आता है, वो होता है लॉजिकल एड्रेस, जिसे हम IP एड्रेस भी बोलते हैं, जिसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल, जिसके थ्रू से हमारा इंटायर हर पीसी का अपना एक एड्रेस होता है, जिसके थ्रू एक पीसी दूसरे पीसी कम्युनिकेट कर पाता है। अगर आपको नहीं पता IP क्या होता है, फंक्शन कैसे करता है, तो उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दिया है, वीडियोस पे जाकर के देख सकते हो। सो दोस्तों, ये बेसिक रिक्वायरमेंटेशन होते हैं जिसके जरिए हम इंटायर कोई भी नेटवर्क एस्टेब्लिश कर सकते हैं। आप दोस्तों लोग बात करते हैं NIC के बारे में। सो दोस्तों, NIC एक लैन कार्ड होता है और जो कि एक फिजिकल डिवाइस होता है जिसके थ्रू से हम लोगों ने कंप्यूटर पे ये लगा होता है और ये कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश करवाता है। इस पे एक एड्रेस होता है जिसे हम लोग मैक एड्रेस बोलते हैं, जिसका फुल फॉर्म होता है मीडिया एक्सेस कंट्रोलर एड्रेस, जो कि आपका 48 बिट्स लॉन्ग हो सकता है, जो कि आप मेरे स्क्रीन पे देख सकते हो, और 12 हेक्साडेसिमल डिजिट पे डिनोट होता है, जो मेरे एक एग्जांपल के तौर पे आप एक मैक एड्रेस को देख सकते हो। आपका नेटवर्क जो कार्ड होता है ये बेस्ड अपॉन इथरनेट आपका 10 Mbps पे काम करता है। Mbps का फुल फॉर्म होता है मेगाबाइट पर सेकेंड, और अगर आप फास्ट इथरनेट यूज करते हो तो ये 100 Mbps पे काम करता है। उसी तरह अगर आप 100 गीगाबाइट इथरनेट यूज करते हो तो वो आपका 1000 Mbps के बेस पे काम करता है। और आप मेरे स्क्रीन पे देख सकते हो कि NIC को भी इसी तरह का NIC हमारा सिस्टम पे, डेस्कटॉप पे, लैपटॉप पे लगा होता है और हम लैन एनवायरनमेंट क्रिएट कर पाते हैं। आपका जैसा रिक्वायरमेंटेशन होता है उसी थ्रू आप NIC आप यूज करते हो। बाय डिफॉल्ट जो अभी NIC चलता है वो होता है फास्ट इथरनेट और गीगाबाइट इथरनेट। उसके बाद जो दोस्तों नेक्स्ट निकल के आता है डिस्क्रिप्शन पे हम लोग का मीडिया के बारे में। जी हाँ दोस्तों, मीडिया जो आपका होता है, जो द पर्पस ऑफ द मीडिया इज ट्रांसमिशन बिट फ्रॉम द मशीन टू अनदर मशीन। मैं पहले बता चुका हूँ, एक मशीन से दूसरा मशीन ये ट्रांसमिशन के लिए काम करता है। लाइक देख सकते हो मीडिया मेरे पास है, एक गाइडेड है, एक अनगाइडेड है। गाइडेड पे मैं यूज करता हूँ लाइक कोएक्सी केबल्स जिसके थ्रू हम यूज करके कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश कराएंगे। उसी तरीके से आपका ट्विस्टेड पेयर केबल्स है, फाइबर ऑप्टिक केबल्स है, UDP होता है, और यहाँ पे एक STP 2 फंक्शन पे ये काम करता है। अनगाइडेड पे लाइक है इंटरफेस, जो भी हमारा इंटरफेस यूज करते हैं, एंड RF जो आपका रेस्ट ऑफ इंटरफेस होता है। UDP केबल आप देख सकते हो मेरे स्क्रीन पे, जो कि इस तरीका से होता है। ये जनरली यूज करने के लिए आपका यूज किया जाता है। एक लैपटॉप से दूसरा लैपटॉप आप कम्युनिकेट कराते हो, एक डेस्कटॉप से दूसरा, तब हम लोग यूज करते हैं UPT केबल्स का। कोएक्सी केबल जनरली हम लोग टीवी चैनल जो भी हमारे केबल ऑपरेटर्स होते हैं वो यूज करते हैं। पहले आपका स्टार्टिंग जनरेशन में यूज होता था कोएक्सी केबल्स का, जो मेरे आप स्क्रीन पे देख सकते हो।
फाइबर ऑप्टिक केबल जो भी आपके टावर्स एक्सेट्रा जो भी होते हैं वो यूज करते हैं एफओसी केबल का। एफओसी केबल बहुत ही रैपिडली डेटा ट्रांसमिट करता है बिकॉज इसमें किसी तरह कोई वायर नहीं होता, ये लाइट के थ्रू फंक्शन करता है आपका। और जितने भी टावर्स कंपनीज एक्सेट्रा जो भी है वो यूज करती है एफओसी केबल्स का। और अगर आपको अपने सिस्टम पे लैपटॉप डेस्कटॉप पे यूज करना है तो आप कर सकते हो। आपको एक इसका एनआईसी ला करके एक्सटर्नल लगाना होगा और इस केबल्स का यूज करके आप बहुत ही रैपिडली डेटा एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर कर सकते हो। तो इन सारे मीडियाज के थ्रू हम लोग कम्युनिकेशन स्टैब्लिश करते हैं। उसके बाद में दोस्तों नेटवर्क डिवाइस मैं बता ही चुका हूँ आप लोगों को पहले इसके बारे में, जो कि आपका रिपीटर्स है, हब, ब्रिज, स्विच एंड राउटर्स है, जिसके बारे में मैं आपको ब्रीफली बता चुका हूँ। ये सब दोस्तों आपका बेसिक रिक्वायरमेंटेशन होता है जिसके थ्रू से आप अपना इंटायर कोई नेट बना सकते हो, इम्प्लीमेंटेशन कर सकते हो अपने ऑफिस पे, घर पे या कहीं पे भी। सो दोस्तों आपका किसी भी तरह का कोई सुझाव हो या कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज मेरे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, मैं आपको उसका जवाब दे दूंगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा और अमन कंप्यूटर यूट्यूब ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।